हमारे मुल्क में किसी को छींक आती तो अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहते, तो वो खिलाफ सुन्नत करते हैं। सुन्नत यही है कि आदमी कहे अल्हम्दुलिल्लाह, सुनने वाला कहे यरहमुकल्लाह, वो फिर जवाब दे के यहदीकुमुल्लाह। ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है छींक। मैं एक दफा पढ़ रहा था एक बहुत बड़े डॉक्टर की जर्नल में, और लिखा कि छींक आने से अल्लाह ताला उसको दिमाग के फालिज से बचा देते, तो बच जाता है।